विद्यम बेटा ऐसे स्नीज नहीं करते, ऐसे थोड़ी करते हैं। अच्छा, ये तो गलत बात है, ये बैड मैनर है, ऐसे नहीं स्नीज करना, ठीक है। जब आपको स्नीज आए ना, इधर देखो, जब आपको स्नीज आए ना तो आपने करना है अच्छा, सॉरी, बस इतना सा होना चाहिए, ठीक है। हाँ गुड, बैठो इधर बैठो। A few moments later. अच्छा